हेलो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप MS धोनी के सबसे बड़े फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में वनडे सीरीज का तीसरा और आखिरी मैच बारिश होने की वजह से रद्द हो गया था और इसी के साथ ही न्यूजीलैंड ने यह 3 वनडे की सीरीज 1-0 से अपने नाम पर कर ली। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर द क्रिकेट गुरुजी में। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जल्दी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को जल्दी ही दबाइए और आने वाली क्रिकेट की खबरों को सबसे पहले देखें। तीसरे वनडे मैच में इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड के सामने 220 रन का लक्ष्य रखा। इसके जवाब में न्यूजीलैंड ने 18 ओवर में 1 विकेट खोकर 104 रन बनाए। इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का तीसरा वनडे मैच क्रिस्टचर्च में बोल में खेला जा रहा था। इंडिया की पारी की शुरुआत शिखर धवन और शुभम गिल ने की। बल्लेबाजों ने स्कोरबोर्ड की शुरुआत बहुत ही धीमी तरीके से आगे बढ़ाई। शुभम गिल ने 9वें ओवर में लगातार 2 चौके मारकर अपना हिटिंग स्पिरिट जारी रखा, लेकिन न्यूजीलैंड के गेंदबाज ने अगली ही बॉल पर शुभम गिल का विकेट निकाला और शुभम गिल 22 गेंदों में 13 रन बनाकर आउट हुए। उसके बाद श्रेयस अय्यर क्रीज पर आए और चौके के साथ अपनी पारी की शुरुआत की। फिर शिखर धवन ने अपना विकेट खो दिया और महज 45 गेंदों पर 28 रन बनाकर आउट हुए। इस तीसरे वनडे में इंडिया की तरफ से वाशिंगटन सुंदर ने 64 गेंदों में 51 रन की अच्छी पारी खेली, जिसमें 5 चौके और 1 छक्का शामिल था और श्रेयस अय्यर ने भी 59 गेंदों पर 49 रन बनाए, जिसमें 8 चौके शामिल थे। न्यूजीलैंड की ओर से एडम मिले और डेरिल मिशेल ने 3 विकेट लिए और बल्लेबाजी में फिल एलन ने 54 गेंदों पर 57 रन बनाए, जिसमें 8 चौके और 1 छक्का शामिल था और न्यूजीलैंड के प्लेयर डेवन कॉनवे ने 51 गेंदों पर 38 रन बनाए, जिसमें 6 चौके शामिल थे। न्यूजीलैंड का स्कोर 18 ओवर के बाद 104 रन पर 1 विकेट था। जिस बात की सबको चिंता हो रही थी, आखिर वही बात हो गई। 18 ओवर होने के बाद बारिश की शुरुआत हो गई और मैच को रोकना पड़ा। कुछ वक्त गुजरने के बाद अंपायरों ने मैदान गीला होने की वजह से मैच को रद्द करने का फैसला कर दिया और इसी के साथ ही न्यूजीलैंड ने यह 3 वनडे की सीरीज 1-0 से जीत गई। इस वनडे सीरीज का प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे हैं टॉम लैथम। इस पूरे सीरीज में ऋषभ पंत का बल्ला कुछ खासा बोल नहीं पाया। संजू सैमसन की जगह दीपक हुड्डा को लिया था, लेकिन वह भी 12 रन बनाकर आउट हुए। क्या संजू सैमसन को बाहर बिठाना सही था? आखिर क्यों ऋषभ पंत को आउट ऑफ फॉर्म होने के बावजूद भी इतने मौके दिए जा रहे थे? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे दोस्तों, आपको क्या लगता है जसप्रीत बुमराह और उमरान मलिक में कौन सबसे खतरनाक गेंदबाज है? कमेंट में जरूर लिखिए। दोस्तों, अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो इसे एक लाइक तो जरूर करिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल। मिलते हैं ऐसे ही एक क्रिकेट की खबरों के साथ अगले वीडियो में। थैंक यू।